इस फ्रिज पे हम वॉलपेपर इंस्टॉल करेंगे। सेल्फ एडहेसिव वॉलपेपर है, ब्लैक कलर में, मार्बल डिज़ाइन। बॉडी इसकी काफ़ी जगह से ख़राब हुई हुई है, तो ये इंस्टॉल करने से पहले का लुक है। इंस्टॉल करते हैं। अब ये इंस्टॉल करना शुरू किया हुआ है। इंस्टॉल करने के बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें किस तरह का एकदम चेंज आ जाता है। पेपर हमारा मुकम्मल इंस्टॉल हो चुका है। आपके सामने है कि पहले फ्रिज कैसे था और अभी कैसे एकदम इसका लुक चेंज हो चुका है। इसमें काफ़ी डिज़ाइन हमारे पास मौजूद है। अगर आप देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे हमारा चैनल है मुग़ल इंटीरियर, विज़िट करें, वहाँ पे आपको और भी काफ़ी डिज़ाइन मिल जाएंगे।